5-6 महीने से दर्द था साहब, बहुत बहन जी बहुत ज़्यादा परेशान थे, बहुत। तो अब मेरे यहाँ 10-15 दिन हो गए आपके, हाँ, ज़्यादा दिन हो गए? 15 दिन हो गए। 15 दिन हो गए। आप बेचारी ये रात के सो पाते हैं, ढंग से रह रहे, काम कर पाते हैं। अब इनके ये पता लग गया कि भाई मुझे कोई बीमारी नहीं था। ये पता नहीं क्या क्या इलाज नहीं करवाए, बहुत सारा इलाज करवाए, दुखी थे। ये सोचते थे मुझे कोई बहुत बड़ी बीमारी धर ली है। डॉक्टर बताए टेनिस एल्बो। अच्छा, बोला तो अब मैंने मालिश करके इनकी बाजू ठीक कर दिया हूँ। अभी थोड़ा और समय लगेगा क्योंकि इनकी 5-6 महीना हो गए। मैं खानपुर से बोल रहा हूँ, मेरे खानपुर में दुकान है हिमालय पहलवान के नाम से। मैं सिर्फ मालिश के द्वारा भी ठीक कर देता हूँ, कोई सा भी ऐसी दर्द हो ठीक कर देता हूँ। मेरा नंबर है 9810253560। जिन किसी भाई को घुटने में दर्द हो, बाजू में दर्द हो, कमर में दर्द हो, आके मेरे से संपर्क करें, मेरे से बात करें, आके अपनी घुटने को ठीक करवाएं, बाजू को ठीक करवाएं, कमर ठीक करवाएं, गर्दन में दर्द हो ठीक हो जाते हैं। जय भारत, जय हिंद, जय भारत।